हदीस में आता है कि हमारे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब भी छींक आती, हाथ या कपड़े से छींक की आवाज़ को दबाने की कोशिश करते। और एक हदीस में आता है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, छींकने वाला अल्हम्दुलिल्लाह कहे और छींक की आवाज़ को सुनने वाला यरहमुकल्लाह कहे। ये तिरमिज़ी की हदीस है। इसी तरह जमाई के बारे में आता है कि अल्लाह के नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब भी तुम में से किसी को जमाई आए अपने हाथ से उसे दबाए। और एक हदीस में आता है कि जमाई के बाद हाय हा की आवाज ना निकाले, जैसा कि बाज लोग बद्दी से आवाज निकालते हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया, ऐसा करने से शैतान हंसता है।